आप क्या खा रही हैं? लाउडली बोलो। बिस्किट। बिस्किट खा रही हो अकेली अकेली? पुप्पो को नहीं दे रही? कैसे खाते हैं? मुझे देखो, बिस्किट कैसे खाते हैं? चाय में डिप करके। आप सारे खुद ही खाओगे? इधर देखे शाहरुख, सारे खुद खाएंगी। एक दफा फिर बताओ क्या खा रही हो? ऊंची आवाज में बोलो, जोर से बोलो, जोर से बोलो, क्या खा रही? बिस्किट।